YouTube पर बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि सर CHSL 2018 के रिगार्डिंग कुछ बात की जाए, कट ऑफ के रिगार्डिंग बात की जाए। तो आज का वीडियो CHSL 2018 के ऊपर है। नमस्कार साथियों, मैं विवेक उत्तर प्रदेश प्रयागराज से BKB ब्लॉग्स में आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सब लोग ठीक होंगे, तैयारी कर रहे होंगे। वीडियो में डाल रहा हूं लगातार, जिसको पसंद है वो देखे, जिसको नहीं पसंद है उससे नमस्ते है। सबसे पहले बात करेंगे इस बार का फाइनल कट ऑफ क्या जा सकती है। देखो, सभी को पता है कि CHSL 2018 का अभी तक TR3 का रिजल्ट नहीं आया है, मतलब टाइपिंग का, सॉरी TR3 बोल दिया, टाइपिंग का रिजल्ट नहीं आया CHSL 2018 का। मे बी अप्रैल फर्स्ट वीक तक आ जाना चाहिए, क्योंकि 30 जून 2021 को फाइनल रिजल्ट डेट दी है। इस वीडियो में मैं बात करूंगा CHSL 2018 की फाइनल कट ऑफ कितनी जा सकती है। थोड़ा सा फैक्ट बताऊंगा, बाकी आपकी मर्जी है, समझे ना समझे आपका मर्जी, कुछ नहीं कहूंगा मैं। अपना, मेरी जो जिम्मेदारी बनती है बताना, मुझे ऐसा लगता है होना नहीं जाए या जो भी है वो आप अपने तरीके से बात समझें। सबसे पहले CHSL 2017 की बात करेंगे कि प्री की कट ऑफ 143 गई थी और मेंस की कट ऑफ 199 गई थी। ठीक है, इस चीज को ध्यान दें। 143 गई थी, 199, तो 143 से 199 के बीच में कितना गैप है? लगभग 56, 53, 55 इतने का गैप था। तो कितने नंबर बढ़े हैं फाइनल कट ऑफ? मेरा कहने का मतलब ये है, पहले आप फाइनल कट ऑफ देखें। अगर आपके UR में 212 नंबर है तो आपको कोई ना कोई पोस्ट मिल जाएगी। CHSL 2017 का फाइनल कट ऑफ है ये 212। 208.5 OBC, 195.50 SC और 182.50 ST। इतने नंबर आपके थे तो आपको कोई ना कोई पोस्ट मिल गई थी CHSL 2017 में। अब बात करेंगे 2018 में। UR की कट ऑफ 135 गई थी, यहाँ 143, तो कितने नंबर कम है? लगभग 8 नंबर तो कम हो ही गई है। ठीक है, इसी तरीके से OBC में 6 नंबर कम हुई है, SC में 12 नंबर कम हुई है, ST में 13 नंबर कम हुई है। ये EWS नई कैटेगरी जुड़ी है तो ये है। उसके बाद इतनी कट ऑफ गई है मेंस की TR2 की 191, 186, 162, 154, 161, लगभग 55 नंबर का अंतर, 53 का, 52 का, 55 का, 34 का। ये EWS में सबसे कम नंबर का अंतर था। इसकी फाइनल कट ऑफ बहुत हाई जाने वाली है। तो मैंने क्या किया, जो पिछले बार गैप था 13, 16, 21, 15 का फाइनल कट ऑफ पे TR2 से, वो गैप देखा मैंने 13 का था, तो यहाँ 5 नंबर बढ़ा दी 18 का, यहाँ 4.5 नंबर बढ़ा दी। मतलब मैंने इसका गैप जो है ना, इससे ज्यादा ही किया है। यहाँ 34 नंबर का गैप किया, क्योंकि ये वास्तविकता ये है कि ये बहुत कम नंबर बढ़े हैं। तो UR की कैटेगरी की अगर आपके ये हाईएस्ट कट ऑफ बता रहा हूं, इससे नीचे का तो सोचे नहीं, ये हाईएस्ट है, इससे ज्यादा जाने के कम चांस है, कम ही रहेगी। अगर UR में आपके 209 से 210 नंबर हैं CHSL 2018 में, तो आपको कोई ना कोई पोस्ट जरूर मिल जाएगी। ये मैं क्यों बोल रहा हूं 2018 में। और OBC में 205 से 206 हैं। पहली बात, आप कुछ डेटा बता दूं, 17,835 कैंडिडेट ऐसे हैं 2018 में जिसके 190 से ऊपर है। तो किसी भी कैटेगरी में सिवाय ST की हमेशा कट ऑफ ऊपर ही जाएगी फाइनल 190 से, क्योंकि वैकेंसी भी कम है। और 840 कैंडिडेट ऐसे हैं जिनके 223 के ऊपर है, और 30 कैंडिडेट ऐसे हैं जिनके 252 के ऊपर है। तो इन दोनों को तो नौकरी मिलनी है गारंटी से। 223 के ऊपर वाले, यानी 223 तो हाईएस्ट हो गई मिनिमम, अगर 223 तो जाएगी नहीं कभी, क्योंकि 840 ही मात्र कैंडिडेट हैं ऐसे। तो जितना भी सिलेक्शन होगा वो इस कैटेगरी से ऊपर वालों का होगा 190 से। तो उसी के रिगार्डिंग मैंने कट ऑफ बनाई है। UR की 209 से 210, OBC की 205 से 206, SC की 195 से 200, ST की 175 से 180 और EWS की 198 से 200। ये मेरा प्रोडिक्शन है, कैसे है, क्या नहीं है। अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। नहीं पसंद आए तो गाली बकें, जो करना है वो करें। मेरी जो कट ऑफ बताई है, UR में 209 से 210, OBC में 205 से 206, SC में 195 से 200, ST में 175 से 180, EWS में 198 से 200। अगर वीडियो पसंद आई आपको तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक जरूर कर दें एक बार, अगर आपको अच्छा लगे तो। लॉजिकल लगे, सब चीजें मैं बता दिया हूँ, जो गैप पहले था उससे ज्यादा गैप करके बताया हूँ,
सारी चीजें भी गिनी, वैकेंसी से लेके सब कुछ किया। प्री की कट ऑफ भी देख सकते हैं, यहाँ कम गई है, फिर भी मैंने गैप ज्यादा किया है, तो इतना मैं हाईएस्ट बता रहा हूँ, इससे कम ही जाने के चांसेस हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करें। और हाँ, सबसे बड़ा मुद्दा, इसका टायर 3 का रिजल्ट कब होगा, तो आप जान लीजिए 1 से लेके 15 अप्रैल के बीच में गारंटी है इसका रिजल्ट आ जाना चाहिए। CHSL 2018 टाइपिंग रिजल्ट, यानी 1 से लेके 15 अप्रैल के बीच में आ जाना चाहिए CHSL 2018 टाइपिंग रिजल्ट। आज के लिए सिर्फ इतना ही, ये भी मैंने एक अनुमान बताया है, इतना हो सकता है। बाकी सब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।